बिजली पहले दिखती है लेकिन थंडर बाद में क्यों सुनाई देता है? असल में लाइटिंग और थंडर दोनों लगभग एक साथ बनते हैं, लेकिन लाइट की स्पीड लगभग 3 लाख किलोमीटर प्रति सेकंड होती है, जबकि साउंड सिर्फ करीब 340 मीटर प्रति सेकंड चलती है। इसलिए बिजली की चमक हमारी आंखों तक तुरंत पहुंच जाती है, लेकिन थंडर की आवाज़ आने में थोड़ा समय लगता है। और एक मज़ेदार फैक्ट, अगर बिजली चमकने और थंडर सुनाई देने के बीच में 3 सेकंड का गैप है तो समझ लो बिजली करीब 1 किलोमीटर दूर गिरी है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले।